हेलो एवरीवन। अगर आप भी नज़ले, जुकाम और गले में कफ गिरने से परेशान चल रहे हैं, बहुत सारी एंटीबायोटिक्स लेने के बाद भी राहत नहीं मिल पा रही है, तो ये एक छोटा सा होम रेमेडी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसको फॉलो कीजिए और जल्दी ही आपको राहत मिलेगी। आपने इसमें क्या करना है, 1 गिलास दूध लेना है, इसमें 4 से 5 दाने खजूर डालने हैं, 4 से 5 दाने काली मिर्च के भी डालने हैं, 1 छोटी इलायची डालें और इसको उबालें। जब दूध उबल के आधा रह जाए तब इसमें 1 चम्मच देसी घी डाल के इसको गरम गरम रात को सोते टाइम सेवन कीजिए। आप देखेंगे कुछ ही समय में आपको नज़ले, जुकाम, एलर्जी में बहुत राहत मिलेगी। धन्यवाद।